نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين البكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وقال الله تبارك وتعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. صدق الله مولانا العظيم. محترم مشائخ وعلماء کرام، معزز اساتذہ، معلمین و معلمات، عزیز طلبہ اور طالبات، اور جملہ اہل علم اور اہل طلب علم، ہماری گفتگو کی یہ سیریز علم کلام کی تشکیل جدید کے عنوان سے جاری ہے. اس کے تحت ہم نے اپنی مباحث کا آغاز الہیات سے کیا ہے. یہ لفظ دونوں طرح سے آتا ہے، الہیات بھی لکھتے ہیں اور الوہیات بھی کہا جاتا ہے، دونوں الفاظ مستعمل ہیں. سو الہیات کے باب میں یا علم التوحید کے باب میں ہم نے پچھلی دو نشستوں میں توحید کی تعریف اور اس کا معنی و مفہوم اختصار سے بیان کیا، اور اسی باب میں پچھلی گفتگو کے اختتام پر میں نے کہا تھا کہ ہم آگے واحد، احد اور اللہ رب العزت کے ان دو مبارک اسماء کے حوالے سے توحید کے تصور کو اور عقیدہ کو مزید سمجھیں گے. قرآن مجید نے کئی مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس صفت کو بیان فرمایا، جیسا کہ میں نے ایک آیہ کریمہ تلاوت کی جس میں اللہ جل مجدہ نے ارشاد فرمایا ہے وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، کہ تمہارا الہ الہ واحد ہے. اور سورہ اخلاص میں جس طرح ارشاد فرمایا قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ، کہہ دیجئے وہ اللہ احد ہے. ہم آگے چل کے سورہ اخلاص نے جو توحید کا مضمون بیان کیا ہے اس کے علمی اور اصولی اور کلامی پہلوؤں کی طرف آئیں گے انشاءاللہ. یہاں بیان یہ کرنا مقصود ہے کہ شروع سے واحد کے باب میں اللہ رب العزت کی نسبت سے یہ عقیدہ بیان کیا جاتا رہا ہے، اور یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس کی تصریح فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالی واحد ہے، اور اس کا واحد ہونا طریق عدد سے نہیں. الفقہ الاکبر میں امام اعظم لکھتے ہیں، آپ فرماتے ہیں واللہ تعالی واحد لا من طریق العدد ولکن من طریق انہ لا شریک لہ قل هو اللہ واحد الى آخر سورہ، کہ اللہ تعالیٰ واحد ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا واحد ہونا طریق عدد سے نہیں ہے، یعنی اس معنی میں نہیں جیسے ہم 1, 2, 3, 4, 5, 6 کہتے ہیں اور اعداد میں سب سے پہلا عدد ایک ہے، اس کو عربی میں واحد کہتے ہیں، واحد، اثنین، ثلاثہ، اربعہ، خمسہ آگے تک. تو علم الاعداد میں گنتی میں جس طرح پہلے عدد کو واحد کہا جاتا ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت کا واحد ہونا اس معنی میں نہیں ہے. کیوں نہیں اس معنی میں؟ اس پر اگر موقع ہوا تو اگلی نشست میں یا شاید اس سے اگلی نشست میں جہاں مناسبت بنی اس پر میں الگ سے گفتگو کروں گا. امام ابو الحسن اشعری نے واحد ہونا، اور اشاعرہ میں سے بعض نے واحد ہونا بطریق عدد قبول کیا ہے، انہوں نے بطریق عدد واحد
का माना लिया है, मगर हनफिया और मातुरीदिया इमाम आजम के मजहब पे चलते हुए जब वाहिद का अकीदा करते हैं और वाहिद को बयान करते हैं तो वो उसका माना बतरीके अदद नहीं लेते। अब सवाल पैदा होता है, अगर बतरीके अदद नहीं, इस पर बहस तो बाद में करेंगे कि बतरीके अदद क्यों नहीं लेते। अगर मैं इस वक्त इस बहस को शुरू कर दूंगा तो अगला हमारा पूरा मौजू जो आज के लिए मुकर्रर है वो रह जाएगा, इसको मैं आगे एक अलग नशिस्त में इंशाअल्लाह डील करूँ। तो यानी नफ़ी तअद्दुद करते हैं, याद रख लें, नफ़ी तअद्दुद करते हैं मगर वाहिद को बतरीके अदद नहीं लेते। यानी कई इलाहों का होना नफ़ी आलेहा, सो कॉल्ड कई माबूद होने और कई खुदा होने का दावा करना, ये जो तअद्दुद है, तअद्दुद आलेहा, इसकी नफी करते हैं। इसलिए मैंने कहा जो बेसिक थीम है, जिस्ट है, बेसिक कॉन्सेप्ट है तौहीद में, जो उसका जौहर है, उस पर इख्तलाफ नहीं होता, उसकी तशरीहात पर, ताबीरात पर, तफसीलात पर आगे इख्तलाफ इल्मुल कलाम में होता है, और यही इख्तलाफात फिर आगे दीगर फ़नून और उलूम में भी होते हैं। ये इल्म का एक हुस्न है। तो अब सवाल पैदा हुआ कि जब तरीके अदद से एक नहीं मानते हम, वाहिद बतौर नंबर पहला अदद होना नहीं मानते, तो फिर वाहिद होने का माना क्या हुआ? तो फिर उसका माना जो इमाम आज़म की तहरीरों से साबित होता है और जिसको फिर आगे आइम्मा और मुतकल्लिमीन ने लिया, वो ये है कि बतरीके सिफत मानते हैं कि एक होना उसकी सिफत है, वाहिद से उसकी सिफत है वहदानियत। तो वाहिद बतरीके अदद नहीं बल्कि बतरीके सिफत, ये उसका एट्रीब्यूट है। यानी जब कहते हैं लिल्लाहिल वाहिदिल कहार या इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, वो इलाह है और एक है, और कुल वल्लाहु अहद अहद, एक अल्लाह है, तो अब ये ज़हन में रख ले, इतनी बात तय हो गई कि एक होने का मतलब वो नहीं जो हम काउंटिंग में एक वन या वाहिद का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं जिसके बाद टू आता है, इस नाइन दो, उसके बाद फिर तीन आता है सलासा या थ्री, फिर उसके बाद फोर आता है अरबा या चार। ये जो आदाद हैं, आदाद में इब्तिदा होती है वाहिद से, उस वाहिद के माना में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वाहिद नहीं माना जाता। तो फिर फौरी सवाल पैदा होता था कि अगर उस माना में वाहिद नहीं तो किस माना में है? तो फिर वो तौहीद जो है, चूँकि उसका तो मदार इस तसव्वुर पर है, सो वाहिद अल्लाह की सिफत मानी गई। अब उस सिफत को वहदानियत कहते हैं। तो सिफतन वाहिद कैसे है और वहदानियत का माना क्या है, वो हमारे आज का मौजू है। इमाम आज़म ने एक बुनियादी बात लिखी, यानी कुदमा में सबसे पहली तहरीर इल्म उसूलुद्दीन में और इल्म तौहीद में जिनकी मिलती है, उससे कबल ये चीज़ें अहादीस नबवी में भी हैं, सहाबा कराम के कलाम में भी हैं, सैयदना मौला अली और मुर्तज़ा के कलाम में हैं, और जलील और कदर सहाबा के अलावा ताबईन और अतबा और ताबईन के कलाम में हैं। मगर ये बात ज़हन में रख लें कि मफाहीम हुआ करते थे, मफाहीम पर उस दौर में अपने अंदाज के साथ क्लैरिटी होती थी, तसव्वुरात थे, मानी थे, उनको मालूम थे, मगर उनके लिए इस्तिलाहात वज़ा नहीं हुई थी, इस्तिलाही मानी नहीं थे, मफाहीम थे। फिर जब इस्तिलाह वज़ा होती है तो हुदूद मुतय्यन होते हैं, इसलिए इस्तिलाह को, डेफिनेशन को अरबी में हद भी कहते हैं, हद्दुहु इसकी तारीफ ही है। डेफिनेशन, जैसे आप डिफाइन करते हैं किसी चीज़ को, तो डिफाइन करने का मतलब है आप उसकी हुदूद, उसके पैरामीटर्स मुतय्यन कर देते हैं। तो ये जब इस्तिलाह मुकर्रर होती है तो उसके साथ डेफिनेशंस आ जाती हैं, उसको डिफाइन कर दिया जाता है, हुदूद कायम हो जाती हैं, फिर उसमें बहसें होती हैं कि इसके माना में क्या दाखिल है और क्या खारिज है।
क्या क्या चीज़ इसके साथ सिमिलर है और क्या सिमिलर नहीं है, फिर इस तरह बहसें होनी शुरू होती हैं और इल्म डेवलप करता है। वहाँ जाकर इख्तलाफात भी होते हैं, उन जब मानी की जुज़ियात को तफसीलात को जब डिस्कस करते हैं तो फिर आगे इख्तलाफ होते चले जाते हैं, चूँकि वो बहस फिर इल्म कलाम में दाखिल हो जाती, उन असासी मफाहीम से निकल कर। और मैंने आपको पिछली गुफ्तगू में ये वाज़े तौर पे बयान कर दिया कि ये जो ये प्रोसेस होता है, एवोल्यूशनरी प्रोसेस, नॉलेज में, कॉन्सेप्ट में, डेफिनेशंस में, मानी में, मीनिंग्स में, उनको डिफाइन करने में, फिर उनकी इम्प्लिकेशंस में, ये जो तगयुर आता है, तब्दीली आती है, उसमें असरात होते हैं माहौल के, इल्मी माहौल के, मबाइस के, उस ज़माने के, उस दौर के इल्मी तकाज़ों के, बातिल अकायद व नज़रियात के, और उस पर होने वाली बहस और मुनाजरात के। इस तरह यानी नॉलेज जो है वो गिर्द व पेश के इल्मी हालात के अंदर आगे परवान चढ़ता है। और हर इल्म और हर फन, रिलीजियस हो या सेकुलर, ह्यूमैनिटीज़ का नॉलेज हो या साइंसेस का नॉलेज हो, ये सारी चीज़ें इसी तरह सरकमस्टांसेस के साथ साथ आगे डेवलप होती। सिर्फ ये इर्तिका नहीं आता तो दो चीज़ों में नहीं, कुरान की नस में और हदीस की नस में, किताब व सुन्नत, इन दो में इस तरह का इर्तिका नहीं आता, ना तगय्युर होता है ना तबद्दुल होता है। जो उलूम इनमें से जन्म लेते हैं, जो उलूम इनकी तशरीह करते हैं, इनकी ताबीर करते हैं और इनसे मुतअल्लिक अभास करते हैं, बहस करते हैं, वो उलूम चूँकि हादिस होते हैं, वो उलूम जनरेट हुए हैं, उलमा ने वज़ा किए हैं, वक्त की मुख्तलिफ आसार, ज़माने, अदवार, उनकी इल्मी, फ़िक्री, एतिकादी, ज़हनी ज़रूरियात को एड्रेस करते हुए, लिहाजा उनमें इर्तिका भी होता है, तग़य्युर तबद्दुल भी होता है। तो ज़हन में रख लें, इनिशियल में चंद जो किताबों के रेफरेंसेस दूंगा आपको इसी पढ़ाते हुए, तो उसमें बाज़ इस्तिलाहात नहीं आएंगी, मुताख़िरीन ने उन मफाहीम को इस्तिलाहात का जामा पहनाया, लिहाजा जब नई इस्तिलाहात कोई वज़ा कर दे तो ये गुनाह नहीं होता, ये बिदअत नहीं होती और ना अकाबिर के तर्ज अमल से इन्हिराफ होता है, ना गुस्ताखी होती है इल्म के बाब में। हमारे यहाँ चूँकि जमूद हो गया है, इल्म नाम की शय नहीं बची, इसलिए इर्तिका की गुंजाइश नहीं है, तख्लीकात की गुंजाइश नहीं है, नई नई तशरियात की गुंजाइश नहीं है, ये जमूद ज़हनी है, जमूद इल्मी है और ये महज जहालत है और कुछ नहीं। तो इमाम आज़म ने जो लफ्ज़ वज़ा किया वो पहले फरमाया कि तरीक़े अदद से नहीं अल्लाह का वाहिद होना, बल्कि इस तरीक से है कि अन्नहु ला शरीक लहू, वाहिद होना इस माना में है कि उसका कोई शरीक नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कोई शरीक नहीं, कोई उसका हम पल्ला नहीं, कोई उस जैसा नहीं, कोई उसका मसील नहीं। ये फिर हर एक लफ्ज के मानी बदलते जाते हैं मगर मैं मफहूमन समझा रहा हूं, कोई उसकी सिफात में शरीक नहीं है, न उसकी ज़ात में कोई शरीक है, न उसकी सिफात में से किसी सिफत में कोई शरीक है, न कोई उस जैसा है ज़ात में, ना अपनी सिफात में, एट्रीब्यूट्स में, ना अपने एक्ट्स में जो डिवाइन एक्ट्स हैं अफ़ाल में। तो चूँकि नफ़ी कर दी है हर एक दूसरे उस वजूद से जिसके बारे में कोई तसव्वुर कर सके या दावा कर सके कि ये अल्लाह की ज़ात जैसा है, इसमें अल्लाह की जैसी सिफात है, या अल्लाह की सिफात जैसी कोई एक सिफत है, अल्लाह की सिफात जैसी एक सिफत का कोई जुज़ है उसी शान के साथ जो अल्लाह की है, अल्लाह के अफ़ाल में और उसकी मौसरियत की तरह इसमें मौसरियत है, इस तरह की चीज़ किसी दूसरे के लिए साबित करना ये शरीक बनाना है। तो कहते हैं वाहिद इस माना में है कि उसका कोई शरीक नहीं। इस पर इमाम आज़म ने फिर कुल हुवल्लाह वहद से दलील कायम कर दी, अब फरमा दीजिए कि अल्लाह एक है, अहद फिर वाहिद से भी और ज़्यादा मुबालगा का सीगा है। अल्लाह उस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, तो पूरी सूरह इखलास को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत के माना पर कि उसका कोई शरीक नहीं, उस पर बतौर दलील बयान कर दिए। अब हम सूरह इखलास पर भी जैसा कि मैंने आपको अर्ज़ किया गुफ्तगू अलग से करेंगे। इसके बाद फिर इमाम आज़म ने यह भी बयान किया मुख्तसरन
कि अशिया में से कोई शय को अल्लाह से मुशाबहत नहीं है, उसकी ना कोई शिब है ना शबी है, उसकी मखलूक में से कोई शय उसकी शबी नहीं, वो शुरू से कायम है, कायम रहेगा, अपनी ज़ात के साथ भी, अपनी अस्मा यानी अपने डिवाइन नेम्स के साथ भी, अपनी सिफात के साथ भी, डिवाइन एट्रीब्यूट्स के साथ भी, और वो अपने अफ़ाल के साथ भी, अपने डिवाइन एक्ट्स के साथ भी, हर चीज़ में वो तनहा और यकता है और बेमिसाल व बेशरीक है, बेमिसाल व बेनज़ीर है और ला शरीक है, इस वहदहू जिसको कहते हैं, वहदहू ला शरीक है, इस माना में वो वाहिद है। और फिर आगे इमाम आज़म ने इस अल-फ़िक्हुल अकबर के इस असल तौहीद पर मबनी पहला सफ़ा जो है आपका, जो मुकद्दमा का जिसको ये बयान किया, उसके अगले सफ़ा पर फिर वजाहत की कि वो शय है, वो शयुन ला कल अशिया, वो एक शय है मगर दूसरी अशिया की तरह नहीं। अब शय की बहस में भी इस वक्त नहीं पड़ता, मैं मौजू को नहीं चाहता कि और चीज़ें उस पर तवज्जो चली जाए, ज़रूरत हुई तो इसको डिस्कस बाद में कर लेंगे। फिर इमाम आज़म ने शय का माना बयान किया, जब हम सुनते हैं शय तो हमारा ज़हन फौरी तौर पे चला जाता है ऐसे किसी जिस्म की तरफ, जैसे ये किताब है, ये हाथ है, ये कप है, हमारा ज़हन इस तरफ चला जाता है, ये नहीं है शय, इसको नहीं कहते। इस पर गुफ्तगू आगे आ जाएगी, मैं अपने टाइम को बचाना चाहता हूँ। इमाम आज़म ने शय की तारीफ़ की है, उसी पर इक्तफा करूँगा। फरमाते मान शय, यानी अल्लाह एक शय है, इससे मुराद वो वजूद है, अजली और अबदी है, शय से मुराद उसका वजूद होना। और फरमाते हैं कि मान शय, शय का माना ये है इस बात हूँ फकत साबित करना कि उसका वजूद साबित है, जिसका वजूद साबित हो उसको शय कहते हैं। अब यहाँ एक बहस हुई है मुतकल्लिमीन में, इस वक्त आज नहीं आगे करूँगा, कि वो कहते हैं मादूम और मालूम की बहस करते हैं कि जो मादूम है वो मालूम है तो क्या वो भी शय है। उसने कहा चूँकि उसका न होना मालूम है तो लिहाजा वो वजूद नहीं है। तो फरमाया शय से मुराद है किसी का साबित करना, बिला जिसमें अल्लाह ताला का शय होना, उसका साबित करना कि अल्लाह का वजूद है, बिला जिस्मिन वला जौहरिन वला अरज़िन, मगर उसका जिस्म नहीं है, कोई जौहर नहीं है, कोई अरज़ नहीं है, बिला जिस्म जौहर और बिला अरज़, उसके होने को साबित करना और उसका होना साबित होना, इसको शय कहते हैं। और जो बाकी अशिया हैं दुनिया में ये साबित हैं, मौजूद हैं, वो जिस्म के साथ मौजूद हैं, वो अरज के साथ मौजूद हैं, उनकी शैईयत हादिस है। और यहाँ कहते हैं अल्लाह की शैईयत हादिस नहीं, कदीम है। इस पर बस इससे आगे मैं नहीं जाना चाहता, ये मौजू फिर हमारा उसका रुख चेंज हो जाएगा, फिर उसी पर रखना चाहता हूँ वाहिद की। फिर फरमाते हैं आगे चल के कि वाहिद जो है ला हद लहू, ऐसा वाहिद है उसकी कोई लिमिट नहीं है, वला दिद लहू, उसका कोई अपोनेंट नहीं है, उसकी कोई जिद नहीं है, वला निद लहू, उसका कोई शरीक नहीं है, वला मिसल लहू, उसका कोई सिमिलर नहीं है, उसकी कोई मिसाल नहीं है। ये सारी सिफात बयान करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वाहिद होने को उन्होंने एक्सप्लेन किया है, इलेबोरेट किया है, कि जब नफ़ी कर दी इस बात की कि वो वाहिद बतरीके अदद नहीं, इस माना में नहीं जिसको हम कहते हैं वन, नॉट टू, नॉट थ्री, नॉट फोर, उस अदद के माना में वन नहीं, जब इसकी नफ़ी कर दी तो ज़ेन कहता है कि फिर वो एक किस माना में है, वाहिद किस माना में है, उसकी वजाहत कर दी कि वाहिद इस माना में है कि उसकी ज़ात में, उसकी सिफात में, उसके अफ़ाल में किसी लिहाज से कोई शय उसके शरीक नहीं है, उसकी मसील नहीं। ये अल-फ़िक्हुल अकबर से मैंने आगाज किया ताकि जो पहली किताब आए हमारी मुताला में इस बाब में उस पर हम आगाज करें। उसके बाद फिर आगे आइम्मा आ जाते हैं इल्मुल कलाम के, और जो इल्मुल कलाम के दो आइम्मा हैं उन दोनों की भी अथॉरिटीज़ आपको कोट कर देता हूँ, पढ़ा देते हैं।
امام اعظم کو پڑھ لیا آپ نے الفقہ الاکبر, یہ ان کے میں نے آپ کو جو پڑھایا یہ ان کا جو رسالہ ہے الفقہ الاکبر اس کا پہلا, یہ روایت ہے امام حماد بن ابی حنیفہ نے اپنے والد امام اعظم ابو حنیفہ سے کی, ان کی روایت سے الفقہ الاکبر کہلاتا ہے. اس کے پہلا صفحہ ان کا خطبہ شروع یہاں سے ہوتا ہے اور کچھ حصہ میں نے لا حد له ولا ضد له ولا ند له ولا مثل له, یہ اس کے اگلے صفحے پر واقع ہوا ہے, یعنی صفحہ ایک اور صفحہ دو. اب میں یہی چیز کے قدماء میں یہی کانسیپٹ تھا. اب امام ابو الحسن اشعری کو لیتے ہیں, انہوں نے اس خطبہ میں یہ بحث تو نہیں کی عدد سے, عدد کے معنی میں واحد ہے یعنی اشاعرہ نے بعد ازاں, میں نے بعد ازاں چل کے اس ڈیٹیل میں آئے ہیں, مگر ایک کانسیپٹ جو امام اعظم نے دیا وہ ملتا ہے امام ابو الحسن اشعری میں واحد ہونے کے معنی میں. وہ کہتے ہیں ول متفرد بالتوحید, یہ الابانہ من اصول الدیانہ, ان کی جو کتاب ہے علم التوحید پر اس کا الابانہ کا, هو المتفرد بالتوحید, وہ متفرد ہے جیسے کہ میں نے کہا تھا توحد سے المتوحد اور تفرد سے المتفرد, وہ یکتا ہے بے مثال لا شریک بے مثال یکتا و تنہا ہے اپنی شان توحید کے ساتھ, جیسے فرمائے المتمجد بالتمجید اپنی بزرگی تمجید کے ساتھ متمجد ہے, الذي لا تبلغه صفات العبيد جو اس کے بندے ہیں یعنی اس کی مخلوق ہے, وہ مخلوق کی صفات اس کی صفات کو نہیں پہنچ سکتی, یہ لا شریک کر دیے. اب عبید سے مراد بندوں صرف انسان نہیں ہیں, ہر چیز جو کائنات میں اللہ نے پیدا کی ہر چیز جو مخلوق ہے وہ عبید عبد ہے. قرآن مجید نے کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا, ہر وہ چیز جو زمین و آسمان کی پوری کائنات میں ہے, ہر وہ شے جو کائنات میں اللہ نے تخلیق کی جو موجود ہے وہ اللہ کے حضور عبد کے طور پہ پیش ہوگی. تو فرمایا جو اللہ کی مخلوق کی جو صفات ہیں وہ اس کی صفات کو نہیں پہنچ سکتی, وَلَيْسَ لَهُ مِثْلٌ وَلَا نَدِيدٌ, نہ اس جیسا کوئی ہے نہ اس کے مد مقابل کوئی ہے. آگے پھر تفصیلات ہیں وہ ان میں نہیں جاتا, میں صرف کنسنٹریٹ کر رہا ہوں اس ایک نقطے پر. تو امام ابو الحسن اشعری نے بھی آپ دیکھیے کہ توحید کے ساتھ متفرد, تفرد کے ساتھ توحید کو کہ اس کا فرد ہونا, تنہا و یکتا ہونا اور بلا مثال اور بلا ند اور بلا مثل اور بلا شریک ہونا, یہ ہے اللہ رب العزت کی وحدانیت. اب امام ابو منصور الماتوریدی ہیں جو الماتوریدیہ کے مؤسس ہیں اور مذہب حنفی پر جنہوں نے بیان کیا مذہب حنفی پر, تو امام ابو منصور الماتوریدی انہوں نے بھی یہی چیز بیان کی. اسی زمن میں ان سے قبل میں مینشن کر لوں, میں پچھلی بار کوٹ کر دیا تھا یہ شاید اس سے, ہاں پچھلی بار, یہ امام طحاوی ہیں, دو ائمہ ہیں یعنی مذہب حنفی پر جو علم الکلام, امام طحاوی ہیں جن کا عقیدہ طحاویہ ہے, تو انہوں نے بھی جو توحید ہے اس کا تصور واحد کا اسی طرح بیان کیا. میں ریپیٹ کر رہا ہوں جو پچھلی بار کے کلمات, ان اللہ واحد, مگر اس اینگل سے نہیں میں نے پڑھایا تھا, وہ اور اینگل تھا کہ علم کلام کی ابتدائی ابحاث کس طرح تھی. ان اللہ واحد لا شریک لہ, تو عدد کے ساتھ واحد ہونے کو نہیں سمجھا بلکہ صفت کے ساتھ سمجھایا کہ اس کا کوئی شریک نہیں. ولا شیئ مثلہ, کوئی شے اس کی مثل نہیں. ولا شیئ یعجزہ, کوئی شے اس کو عاجز نہیں کر سکتی. ولا الہ غیرہ, قدیم بلا ابتداء دائم بلا انتہاء. لا یفنا ولا یبید ولا یکون الا ما یرید. ولا تبلغہ الاوہام ولا تدرکہ الافہام ولا یشبہ الانام.
حَيٌّ لَا يَمُوتُ قَيُّومٌ لَا يَنَامُ. پھر آگے فرماتے ہیں مَا زَالَ بِصِفَاتِهِ قَدِيمًا قَبْلَ خَلْقِهِ. تو اس طرح آپ دیکھتے چلے جائیں تو یہ انہوں نے اللہ رب العزت کو ان اللہ واحدن کہہ کر پھر جتنی وضاحت کی ہے ساری وہ اس کو صفت کے طور پہ کی ہے لا شریک لہو سے لے کے آگے تک. یہ امام تحاویری. پھر متکلمین کے طریق پر جنہوں نے اس علم کو علم اصول دین کو وضع کیا وہ امام ابو منصور الماتوریدی ہیں, امام ابو الحسن اشعری, اور یہ ہم زمانہ ہیں. اور میں نے آپ کو بتایا کہ دونوں اہل سنت کے امام. اب یہ ان کی کتاب ہے کتاب التوحید, امام ابو منصور محمد بن محمود الماتوریدی السمرقندی. ان کی وفات 333 ہجری کی ہے. کتاب التوحید. اب وہ نفی التشبیہ عن اللہ تعالی کا عنوان قائم کرتے ہیں, مسئلہ پہلے بیان کرتے ہیں محدث العالم واحد. وہ کہتے ہیں کہ عالم کو پیدا کرنے والا وہ ایک ہے, لا اکثر, ایک سے زائد نہیں. عالم کو پیدا کرنے والا ایک. پھر آگے اسی ضمن میں یہ صفحہ 85 ہے, مسئلہ محدث العالم واحد کے تحت کتاب التوحید. تبا جو میرے پاس ہے وہ مکتبۃ الارشاد استنبول کا تبا ہے. اب اس میں اللہ رب العزت کی وحدانیت کو بیان کرتے ہیں. اذا ثبت القول بوحدانیت اللہ تعالی والالوہیت لہ, تو وحدانیت کو پھر وہ بیان کر کے اتنا لکھتے ہیں لا علی جہت وحدانیت العدد. امام اعظم کی بیان کی ہوئی چیز کو اب امام ابو منصور الماتوریدی ریپیٹ کر رہے ہیں کہ آپ اللہ کا واحد ہونا اور اس کی وحدانیت یہ جہت عدد سے نہیں ہے, طریق عدد سے نہیں ہے یہ وحدانیت. اذ کل واحد فی العدد له نصف و اجزاء. یہ مختصر سی چونکہ وضاحت آ گئی تو آپ کو ہو گیا. میں نے بطریق عدد واحد نہ ہونا اس موضوع کو آج میں شامل نہیں کیا, میں نے کہا تھا بعد ازاں ضرورت ہوئی تو ڈسکس کر لیں گے. آج کے دور میں اتنی ضرورت نہیں ہے, چیزیں اوائل دور میں ویسے ہوتی تھی اس طرح کی, آج ضرورت نہیں رہی. وہ کہتے ہیں اس لیے کہ جو واحد ہے طریق عدد سے وہ آدھا بھی ہو سکتا ہے اور اس کی اجزاء بھی ہو سکتے. مطلب یہ ہے کہ واحد ایسا ہے کہ اس پر تکثر بھی ممکن ہے, تقلل بھی ممکن ہے. اب میں اس کو ایکسپلین کر رہا ہوں. یعنی اگر وہ کثیر ہو جائے تو دو بن جائے گا, اس کے ساتھ ایک اور مل جائے دو بن جائے گا, ایک اور مل جائے تین بن جائے گا, تو یہ تکثر ہے. تو اللہ پاک تکثر سے بھی پاک ہے اور تقلل بھی ممکن ہے. اب ایک کنسیپٹ تو یہ تھا کہ ایک تو وہ عدد ہے کہ جس میں کمی نہیں شروع وہاں سے ہوتا ہے, تو اب تو یہ بات نہیں رہی. ایک اور ون اور زیرو میں بھی فرق ہے, ایک ہے پھر اس کے بعد تین چوتھائی بھی ہے اس کے اندر, پھر دو تہائی بھی ہے, پھر نصف بھی ہے, پھر ایک تہائی بھی ہے, پھر ایک چوتھائی بھی ہے, ون فورتھ بھی ہے, ون تھرڈ بھی ہے, ہاف بھی ہے, ٹو تھرڈز بھی ہے. تو اب اس کے اندر تنصیف بھی ہو گئی ہے, اجزاء بھی ہو گئے, پھر مائنس ون بھی شروع ہوتا ہے زیرو کے بعد. تو وہ کہتے ہیں طریق عدد سے نہیں. آپ اندازہ کریں یہ کتنا ان کا علم بالغ تھا, کتنا بلوغ تھا کہ اس وقت میں انہوں نے کہا کہ عدد کی وجہ سے اس کا واحد ہونا نہیں, بلکہ وہ کہتے ہیں کہ اشباہ و ازداد سے اس کا پاک اور بلند ہونا یہ معنی ہے واحد ہونا کا. نہ اس کی سیملر کوئی اور شے ہے اور نہ اس کی اپوننٹ اس کے مد مقابل کوئی اور شے ہے, نہ اس جیسی کوئی اور شے ہے, نہ اس کی مثل کوئی اور شے ہے, نہ اس کی شبیہ کوئی ہے, نہ اس کی نظیر کوئی ہے, نہ اس کی مثیل کوئی ہے, نہ اس کا ضد ہے, نہ اس کا ند ہے, نہ اس کا اپوننٹ ہے, نہ اس کے مقابل کوئی شے ہے. تو یہ جتنے اشباہ سملرز ہیں اور جتنے اضداد اس کے اپوننٹس ہیں, ان تمام پاسبلٹیز سے اس کا پاک ہونا, بلند ہونا, بالا ہونا اور اس معنی میں یکتا و تنہا ہونا, یہ ہے واحد کا معنی. تو یہ امام ابو منصور الماتوریدی کا
بیان آ گیا. پھر وہ کہتے ہیں یہ ایک موقف ہے, ایسے ہیں جو تعبیر کرتے ہیں ایک ہونے کی عدد کے لحاظ سے, مگر پھر رد کیا اس کو کہ عدد کے لحاظ سے ایک مانے تو اس معنی میں یہ نقص وارد ہوتا ہے. پھر دوسرا معنی وہ کہتے ہیں کہ ایک تو لا شریک ہونا ہے, یکتا اور تنہا ہونا ہے, اس معنی میں ایک یہ صفت ہے. دوسرا معنی وہ کہتے ہیں اے واحد, اے فی العظمت والکبریا والقدرت والسلطان وواحد بالتوحد عن الاشباح والادداد. دو چیزیں بیان کر دی. ایک معنی یہ بھی ہے کہ وہ اپنی عظمت میں ایک ہے, وہ اتنا عظیم ہے, اس کی اتنی کبریائی ہے, اس کی قدرت اتنی ہے, اس کی سلطان اور سلطنت اتنی ہے, یہ سب اس کی صفات ہیں کہ کوئی اس کا شبیہ مثیل نظیر اور شریک نہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ جو واحد ہونا ہے یہ اشباح اور ادداد ان سب سے اس کا توحد تفرد پاک ہونا, یکتا ہونا, تنہا ہونا, اس معنی میں اللہ رب العزت کا ایک ہونا ہے. یہ کتاب التوحید امام ابو منصور الماتوریدی کی براہ راست جو ان کا اس موضوع پر بیان ہے وہ بھی سمجھا دیا. یہی کانسیپٹ پھر آگے تھرو آؤٹ چلتے ہیں. یہ میں ایک بات کو ختم کر کے پھر میں اس کی اصطلاحات کی طرف آ رہا ہوں. قاضی ابو بکر الباقلانی ہیں, ان کی کتاب الانصاف, اشاعرہ میں سے ہیں, ائمہ ہیں میں سے ہیں اکابر. تو 403 میں ان کی وفات ہے. 333 امام ماتوریدی کی تھی, وہی زمانہ میں نے آپ کو بتایا امام ابو الحسن اشعری کا تھا, اور یہ ان کے ساتھ بالکل اسی ایک زمانے میں تھوڑے عرصے کے بعد 403 میں ان کی وفات ہے. تو اب یہ الانصاف میں, اور اس کا جو صفحہ ہے 22 ہے, اور صفحہ 32 اور 33, میں دو جگہ سے کوٹ کر رہا ہوں, صفحہ 22 اور صفحہ 32 اور صفحہ 33 سے. اور جو طبع میرے پاس ہے یہ المکتبۃ الازہریہ ہے للتراث, مصر کی جامع الازہر کے بیک پر یہ مکتبہ ہے, وہاں کا طبع ہے میرے پاس, قدیم مطابع میں سے. التوحید الہو الاقرار بانہ ثابت موجود و الہ واحد فرد معبود لیس کمثلہ شیء علا ما قرر به قوله تعالی و الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم. کہ وہ ثابت ہے, وہ موجود ہے, وہ الہ واحد ہے, وہ یکتا و تنہا ہے, اور وہ عبادت کا حقدار معبود ہے, اور اس کے مثل کوئی اور نہیں ہے. واحد اس معنی میں ہے, واحد اس معنی میں ہر چیز کا خالق وہ ہے, ہر مصنوق کو کی صنعت اور اختراع اس نے کیا ہے, ہر جنس اور ہر چیز کی ابداع پیدا ہے اس نے کیا ہے. خالق و کل شیء وہو علی کل شیء قدیر بیان کرتے ہیں. یہ معنی ملائیں ان میں وہ یکتا اور تنہا ہے, اور اسی معنی میں آگے بیان کرتے ہیں واحد اور احد ہے. فرماتے ہیں معنی یعنی اس کے واحد اور احد ہونے کا معنی یہ, معنی ذالک انہ لیس معہ الہ سواہ, کہ اس کے سوا کوئی اور معبود نہیں. ولا من یستحق العبادت الا ایاہ, کوئی اور نہیں جو عبادت کا اس کے سوا کوئی اور حقدار ہو. اور یہ لکھتے ہیں ولا نرید بذالک انہ واحد من جہت العدد. یہ امام باقر اشعری ہو کے بھی, میں نے اس لیے کہا تھا بعض اشاعرہ اس طرف گئے ہیں, سب نہیں. فرماتے ہیں کہ ہمارا اللہ کو واحد اور احد کہنا اس کا معنی یہ نہیں کہ وہ واحد ہے بطریق عدد سے, وہ طریق عدد سے واحد نہیں, بلکہ اس کو احد کہنا اور واحد کہنا اس معنی میں ہے کہ وہ فرد وجود. انما نرید به انہ لا شبیہ له ولا نذیر, اور ہمارا معنی یہ ہے کہ نہ اس کا کوئی شبیہ ہے مثیل اور نہ اس کا کوئی نظیر ہے, نہ معبودیت میں نہ الہیت یا الوہیت میں. پھر بیان کرتے ہیں جیسے اللہ رب العزت نے فرمایا انما اللہ الہ واحد, کہ بے شک صرف اللہ ہی الہ واحد ہے. فمعناہ لا الہ الا اللہ, اللہ الہ واحد, واحد اس معنی میں ہے. اور پھر وہ دلیل ہر ایک نے بیان کی ہے,
تو وہ لے آتے ہیں لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، یہ پھر دلیل تمانو ہے، یہ آگے کسی وقت بیان کریں گے انشاءاللہ. تو ایک سے زائد الہوں کا یا خداؤں کے ہونے کے تصور کی نفی کرنا، رد کرنا. تو امام باقلانی نے بھی اسی اللہ کے واحد ہونے کو طریق عدد سے نہیں بلکہ صفت کے طور پہ لیا ہے. یہ ہو گیا. اب یہاں ایک دلچسپ چیز ہے جو کہنا چاہتا ہوں. یہ ایک پہلو آتا ہے علم کلام کی، جو تشکیل جدید کا عنوان دیا اس سے متعلق ایک چیز آ جاتی، اور وہ یہ ہے ہم نے دیکھیے الہیات کا موضوع شروع کیا اور علم التوحید کی بات کی، اور اس کی بات کرتے ہی ہم نے گفتگو کی وحدانیت سے، اس کی ابتدا کی وحدانیت سے. جو چیز میں کہنا چاہتا ہوں، باقی جو قدماء ہو گزرے ہیں، جتنے قدماء ائمہ، وہ توحید کا مضمون وحدانیت سے شروع نہیں کرتے. ہم نے اس کو وحدانیت سے شروع کیا. کیوں؟ ایک ترتیب تبدیل کی. اس کی وجہ کیا میں آپ کو بیان کر دوں. ایک چیز جب طے ہو گئی کہ اللہ کا واحد ہونا بطریق عدد نہیں ہے، بطریق صفت ہے. اب جب صفت کی بات متعین ہو گئی تو اب صفات کی اقسام ہیں. ہم نے گفتگو علم التوحید کی اللہ رب العزت کی وحدانیت سے شروع کی. علم الکلام کی جتنی کتب ہیں متقدمین سے متاخرین تک، وہ توحید کی بحث کو وحدانیت سے شروع نہیں کرتے. وہ کیوں کرتے ہیں؟ چونکہ اس کا صفت ہونا ثابت ہے تو وحدانیت کو، واحد ہونے کو صفات کی بحث میں لے جاتے، اور صفات کی چار قسمیں کرتے ہیں. جو صفات واجبہ ہیں اللہ رب العزت کے لیے، الصفات الواجبۃ للہ تعالی، اللہ کے لیے جو صفات واجب ہیں، تو ان کو بنیادی طور پہ پہلی تقسیم دو کی کرتے ہیں، صفات نفسیہ اور صفات سلبیہ. صفات نفسیہ سے مراد لیتے ہیں وہ صفات جو اللہ رب العزت کے لیے براہ راست من حیث صفت ثابت، اور صفات سلبیہ ان صفات کو لیتے ہیں جن کے ذریعے کسی ایسی اور صفت کا انعدام ہوتا ہے، اس کی نفی ہوتی ہے، اس کی نفی ہوتی ہے جو اللہ کی شان کے لائق نہیں. یعنی کوئی صفت سلب کی جاتی ہے، اس کو دور کیا جاتا ہے کہ اللہ کی شان کے لائق نہیں ہے، اسے سلب کیا جاتا ہے. صفات نفسیہ میں کوئی صفت اللہ کے لیے ثابت کی جاتی ہے، پوزیٹیولی اس کا اثبات ہوتا ہے، اور صفات سلبیہ میں بعض صفات کو مینشن کر کے انہیں نگیٹ کرتے ہیں اور اللہ کی تقدیس کرتے ہیں، تنزیہ کرتے ہیں ان سے کہ یہ صفات اللہ کی شان کے لائق نہیں، اللہ ان سے پاک ہے، ان کو صفات سلبیہ کہتے ہیں. اب صفات سلبی صرف ایک متکلمین جب بیان کرتے ہیں، اور اس کا نام ہے وجود، اللہ کا موجود ہونا، الوجود کہیں گے. یہ ایک صفت سلبی ہے. اس کے بعد باقی صفات جن کا ذکر آپ اکثر پڑھتے سنتے ہیں وہ صفات سلبیہ ہیں، اور صفات سلبیہ پانچ ہیں. وجود، اللہ کا موجود ہونا، یہ آپ نے ذہن نشین کر لیا کہ یہ صفت نفسی ہے. نفس سے مراد ذات ہے، نفس اور ذات ہم مانا ہے، ایک دوسرے کے مترادف کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. تو اللہ کی ذات کے لیے ڈائریکٹلی جو چیز ثابت ہوتی ہے وہ صفت نفسی ہے، وہ ہے وجود، هو الموجود. اب یہاں اگر خیال آئے تو جب اس کو موجود کہا تو اسے موجود کہہ کر عدم کی نفی اس وجود کی صفت کے ذریعے نہیں کی جا رہی. عام امپریشن جو لوگ فن سے اور علم الکلام سے واقف نہیں، وہ ایک عامی کا ذہن اسی طرف جاتا ہے کہ وجود کے مقابلے میں عدم ہوتا ہے. تو جب ہم نے اللہ کا وجود مانا تو اس کا مطلب ہے عدم کی نفی کر دی.
अगर वजूद मानने का माना अदम की नफी होता तो यह सिफत सलबी होती, सिफत नफसी ना होती। वजूद सिफात सलबिया में शुमार होता, जबकि यह सिफात सलबिया में नहीं, यह सिफत नफसी है। अब मैं उसको तरफ समझा देता हूं। तो जब हम वजूद कहते हैं कि अल्लाह मौजूद है, एग्जिस्ट करता है, उसकी एग्जिस्टेंस की बात करते हैं वजूद की, तो ज़ेहन में रख लें, ज़ेहन जाता है इस तरफ, आम ज़ेहन, कि शायद वजूद कहकर हम अदम की नफी कर रहे हैं कि अल्लाह के लिए कोई अदम नहीं था। बेशक अल्लाह पाक की ज़ात से अदम की नफी है, मगर वो नफी सिफत वजूद के जरिए नहीं की जा रही, वो आगे एक सिफत आएगी उसके जरिए की जाती। वजूद सिफत नफसी है, सलबी नहीं, ये बराह रास साबित है अल्लाह की जात के लिए, और बराह रास उसका वजूद साबित होना यही उसकी पहली शान है। तो ये पहले इसको बयान करते हैं, फिर सिफात सलबिया हैं, वो पांच हैं, उसके बाद फिर सिफातुल मानी हैं, वो सात हैं, हम इन्हें बयान करेंगे अपने अपने वक्त पर सबको। फिर मुतकल्लिमीन सिफात मानी के बाद सिफात मानविया मजीद सात बयान करते हैं। अब मैं उनकी डिटेल में इस वक्त नहीं जाना चाहता, जो कि इस पर हमारी गुफ्तगू अपनी तरतीब के साथ आएगी। तो मैं ये समझता हूँ कि सिफातुल मानी और सिफात मानविया की अलग किस्में रख कर एक लफ्जी एक गुफ्तगू है, वरना सिफातुल मानी और सिफात मानविया की दोनों इस्तिलाहात को जम करके सिफात मानविया के इस्तिलाह से काम चल सकता है, उससे इबहाम या कम्प्लिकेशन दूर हो जाती है। मगर अब जब ये बात मैं कहूँगा तो इसको आप मुतकल्लिमीन की कुतुब में देखेंगे तो फ़र्क मिलेगा। वो सिफत नफसी, सिफात सलबिया, सिफातुल मानी और सिफात मानविया, सिफातुल मानी और सिफात मानविया में फ़र्क करते हैं। मेरी दानिश में ये एक लफ्जी फ़र्क है, कर देने से कायम हो गया है, लिखने से बन गया है, मगर आप इन दोनों को जम कर दें और सिफात मानविया और उसकी तहत उसी की शरह कर दें तो फिर ये तीन किस्में बन जाती हैं, नफसी सलबी और सिफात मानविया मानवी, नफसी सलबी और मानवी, फिर तीन बन सकती। मगर मुतकल्लिमीन की कुतुब में ये चार मौजूद हैं। अब ये जो वजूद तो समझ गया सिफत नफसी है, अब जो सिफात सलबी हैं, सिफात सलबी जिनके ज़रिए मैंने कहा सलब किया जाता है, वो मसलन क़दम और बका और मुखालफतुहु तआला लिलहवादिस और क़यामुहु तआला बिनफ्सिही, और पांचवी सिफत सलबी है अलवहदानिया। मतलब ये हुआ कि जब वो तौहीद का मज़मून शुरू करते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफात के बाब में मुतकल्लिमीन आते हैं तो वहदानियत को छठे दर्जे पे जाके डिस्कस करते हैं। पहले वजूद डिस्कस होता है, फिर क़दम अल्लाह का कदीम होना डिस्कस होता है, फिर बका उसका बाकी होना डिस्कस होता है, फिर दो और सिफात डिस्कस होती हैं, और सिफात सलबिया में से पाँचवीं सिफत है वहदानिया। और अगर कोई इकट्ठा जिक्र कर दे सिफत नफसी को मिलाकर, वजूद को मिलाकर, वजूद और सिफात सलबिया को मिलाकर, तो छठे नंबर पर जिक्र आता है, छठी सिफत बनती है। और तकसीम कर दें वजूद सिफत नफसी के तौर पे अलग डिस्कस हो गई, ये इस बात की सिफत है, वजूद की सबूती सिफत है। सिफात सलबिया उनमें जब डिस्कशन आई तो उसमें आखिरी और पांचवी सिफत है, उसमें वादानियत डिस्कस होती। मैंने इस तरतीब को अपने इन दुरूस में तब्दील किया है। मुतकल्लिमीन ने, आइम्मा ने, बुजुर्गान और अकाबिर ने इन्हें सिफात की तरतीब में अपने उस मुकाम पर ले जाके वहदानियत को एक जगह दी है, सिफात के बयान में तरतीब कायम की है। सो वो अपनी जगह दुरुस्त है, इस वजह से छठे मुकाम पर। हमने जो इब्तदा किया इससे और उस तरतीब से हटकर वहदानियत को सिफात सलबिया की बहस में पांचवें नंबर पे आखिर पे ले जाकर डिस्कस करने की बजाय शुरू में कर दिया है, जब वजूद को भी डिस्कस नहीं किया, तो इसकी वजह यह कोई तरजीह बेहतर और गैर बेहतर का मसला नहीं है,
उनकी तरतीब बेहतर हो सकती है, ये बेहतर हो सकती है, इसमें कोई बुनियादी फ़र्क नहीं। मैं तो सिर्फ वजह बयान कर रहा हूँ कि मैंने इसको पहले नंबर पे क्यों डिस्कस किया। वजह ये कि चूंकि मौजू है इल्म तौहीद, और जब तौहीद डिस्कस होती है तो तौहीद का मदार उसकी वहदानियत पर है, तो मैंने तौहीद के मौजू को अहमियत देते हुए बयान सिफात की तरतीब को अहमियत देने की बजाय, बयान सिफात में जो तरतीब है उसको अहमियत देने की बजाय, मौजू जो तौहीद है और तौहीद का मदार वहदत और वहदानियत पर है, तो मैंने मौजू की अहमियत के पेश नज़र अपनी गुफ्तगू की इब्तिदा वहदानियत से कर दी। वाहिद से मैंने मौजू को अहमियत दी है कि इसको तरजीह दें और यहां से शुरू करें, क्योंकि तौहीद समझ में नहीं आएगी जब तक उसका वाहिद होना और उसकी शान वहदानियत क्लियर ना हो और वहदानियत का मफहूम समझ में ना आए, उसी से तौहीद का तसव्वुर सामने आएगा, फिर हम सिफात को ले लेंगे अलग से। तो इसमें शक नहीं है कि बहरसूरत हम पहले डिस्कस करें या बाद में, याद रख लें वहदानियत, उसका वाहिद होना, यह सिफात सलबिया में ही बयान किया गया है। वो मैं बुनियादी तकसीम को तो नहीं बदल सकता, मैं फॉलोअर हूं उन आइम्मा का, मगर मैंने आपको अपने इन लेक्चर्स में जो तरतीब कायम की है उसकी वजह बताई कि उसको तरजीह दी है तौहीद के मौजू को अहमियत देते हुए। अब जो मैंने कहा कि वजूद से अदम सलब नहीं होता, वो सिफत नफसी है, उसके लिए मसलन क़दम अलग लफ्ज़ है, अदम के मुकाबले में क़दम है, तो वजूद को नहीं लाएंगे अदम के मुकाबले में, क़दम। और जब हम सिफत अल्लाह पाक की बयान करेंगे वो कदीम है, ये क़दम से है, तो क़दम का माना ये होगा कि हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से और उनकी सिफात में अदम होना इसको सलब कर लिया है, यानी जो नथिंगनेस है, अदम कहते हैं नथिंगनेस, कि कभी भी, और इसको हम कहेंगे जो सिफात जब सलब होगा तो उसका मतलब यह है कि वो सलबुल अदम साबिक अलल वजूद, यानी पहले कभी कोई अदम नहीं था या उस जात को वजूद मिल गया तो साबिकन, यानी साबिकन उससे पहले अदम नहीं था उसकी जात के लिए, तो जिसकी जात के लिए पहले अदम ना हो, नथिंगनेस ना हो, उसको कदीम कहते हैं, यह सिफत कदम है। तो अदम की नफी उसकी सिफत कदम से होगी, कदम सिफत सलबी है, और सिफत सलबी होने के नाते हम अल्लाह की जात से और अल्लाह की सिफात से अदमियत को नफी कर रहे हैं, इंतफाए अदमियत कर रहे हैं, नथिंगनेस को निगेट कर रहे हैं। पाक है अल्लाह की जात और उसकी सिफात कि कभी भी साबिकन कोई अदम उसके लिए और उसकी सिफात के लिए नहीं था, यानी खालिक है अल्लाह ने खल्क किया, हमें पैदा किया, तो जब हम पैदा नहीं हुए थे तो ऐसा नहीं कि उसकी सिफत खल्क नहीं थी, हालांकि देखने में समझने में खल्क पैदा करना, तो कोई किसी को पैदा करेगा तो खालिक कहलाएगा ना, हम आलिम होते हैं, किसी चीज़ को जानते हैं, किसी चीज़ का इल्म होगा तो आलिम कहलाएगा, इल्म सबूत होगा, इस तरह आगे चीज़ें आएंगी। तो अल्लाह की कोई सिफत, अल्लाह की कोई सिफत ऐसी नहीं कि जिसका जो मुतालक है, यानी मखलूक अगर नहीं भी थी तो तब भी वो खालिक था, उसकी सिफत बिला अदम कदीम थी, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफत किसी शय के वजूद में आने या हवादिस और मखलूकात में किसी के साथ मुतालिक होने की मोहताज नहीं है, मखलूक मोहताज है कि वो उसकी सिफत या फेल के नतीजे में वजूद में आए, मगर मखलूक मौजूद हो या मखलूक मौजूद न थी, जिस तरह अल्लाह की जात मौजूद थी उस तरह अल्लाह की जुमला सिफात भी मौजूद थी। तो अल्लाह के वजूद के लिए साबिकन ना अल्लाह की सिफात के लिए साबिकन कोई अदम था, और ना लाहिकन कोई अदम है, ना पहले कोई अदम था अल्लाह की जात और सिफात के लिए, ना अब कोई अदम है, ना आगे कोई अदम होगा। तो पहले जो अदम, अगर पहले अदम हो तो उसको अदम साबिक कहते हैं, और अगर वजूद में आ जाने के बाद अदम होने का इम्कान हो कि शायद ये मादूम हो जाए, इसकी डेथ हो जाए, ये डिसअपियर हो जाए, नॉन एग्जिस्टेंट हो जाए,
आफ्टर कमिंग इन टू एग्जिस्टेंस, नॉन एग्जिस्टेंस हो जाए, इसकी एग्जिस्टेंस खत्म हो जाए बाद में, तो उसको अदम लाहिक कहेंगे। कैसे अदम लाहिक हो सकता है? ये आज मौजूद है, मुमकिन है कल मौजूद ना रहे, मादूम हो जाए। तो जो कल को मादूम हो जाने का तसव्वुर है, इसको अदम लाहिक कहते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए अदम लाहिक का भी सलब है, न साबिकन उसके लिए अदम था, न उसकी जात के लिए, न सिफात के लिए, न लाहिकन उसकी जात और सिफात के लिए अदम है। तो जब अल्लाह की जात से साबिकन अदम को सलब करते हैं तो वो अव्वल कहलाता है, अल अव्वल, और अल अव्वल भी बिला इब्तिदा है। अदम साबिक उससे मनफी होता है और उससे पाक उसकी जात को डिक्लेयर करते हैं, तो उस शान में वो अल अव्वल है। और जब अल अव्वल है तो अव्वल भी ऐसा है जो बिला इब्तिदा है। और जब बाद अजां अदम लाहिक को उससे सलब करते हैं तो इस माना में वो आखिर है कि वो मौजूद था, मौजूद है, मौजूद रहेगा। न साबिकन कोई अदम था उसकी जात और सिफात के लिए, और न लाहिकन बाद में उसकी जात और सिफात के लिए कोई अदम होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि उसकी जात के लिए इस माना में अदमुल अवलियत है, इस माना में वो अवलियत जिस जो इब्तिदा के साथ होती है, तो वो भी मादूम है, तो वो अव्वल है बिला इब्तिदा। और अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ जब अदम लाहिक की नफी करते हैं तो अदम उल आखिरियत है, और ये आखिरियत जो है इंतहा के साथ है, वो आखिर जिस पर इंतहा होता है। तो इसमें देखा अव्वल के भी दो माना है और आखिर के भी दो माना है। एक अव्वल बिल इब्तिदा, जहां से इब्तिदा हुई वो भी अव्वल है, अल्लाह वो अव्वल नहीं है, अव्वल बिला इब्तिदा है, क्योंकि इब्तिदा भी एक हादसा है, हादिस है। तो अल्लाह पाक कदीम है, सो उससे कदम कभी भी उसकी जात और सिफात में अदम नहीं था, और अल्लाह पाक आखिर है, हुवल अव्वल वल आखिर, आखिर है मतलब है उसके बाद भी कोई अदम नहीं होगा और ना उसके बाद बादियत होगी। तो गो ना उससे पहले कोई अव्वलियत है, ना उसके बाद कोई बादियत है, ना उसकी इब्तिदा है, ना उसकी इंतहा है। वल अव्वल वल आखिर। तो जब अदम लाहिक सलब करते हैं तो उसको बका कहते हैं, इस माना में वो बाकी है। तो बका की सिफत से उससे अदम लाहिक को सलब करते हैं कि जो बाद में किसी को मादूम कर दे, इसको जब सलब कर दिया, नफी कर दी, निगेट कर दिया और इससे पाक बयान कर दिया, तो ये शान बका है। और साबिकन अदम के की नफी कर दी तो इस शान को किदम कहते हैं। ये ताल्लुक है अदम का। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के वजूद के साथ नहीं, वजूद सिफत मैंने कहा जाती और सुबूती है। तो इस सिफात सलबिया को जब बयान करते हुए चलते हैं तो पांचवीं सिफत इसमें वहदानियत की आती है। पांचवीं सिफत वहदानियत की, इतना समझ लें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अहदीयु जात भी है, अहदीयु सिफात भी है, अहदीयु अफआल भी है, यानी उसकी अल वहदानिया फिज जात, उसकी जात में भी वहदानियत है, अल वहदानिया फिज सिफात, उसकी सिफात में भी वहदानियत है, और अल वहदानिया फिल अफाल, उसके अफाल में भी वहदानियत है। अब अफाल की वहदानियत के मफहूम पर जब इसका मौका आएगा एक गुफ्तगू है, बाकियों का मफहूम समझाऊंगा। तो जब फरमाया कुल हुवल्लाहु अहद कि अल्लाह एक है, अहद है, तो अहदीयु जात भी है, अहदीयु सिफात भी है, अहदीयु अफाल भी है। तो वो वाहिद अपनी जात में भी है, अपनी सिफात में भी है, और अपने अफाल में भी है। न उसकी जात में कोई शरीक है, न उसकी सिफात में कोई शरीक है, और न उसके अफाल में कोई शरीक है। यहां पर आके बाद में अगले जमाने में मुतकल्लिमीन ने फिर इन तसव्वुरात के लिए इस्तिलाहात वजा की। अलकम की इस्तिलाह वजा हुई, अलकमुल मुत्तसिल और अलकमुल मुनफसिल।
तो नफ़ियुल कम्मिल मुत्तसिल फिज़्ज़ात और नफ़ियुल कम्मिल मुत्तसिल फिस्सिफ़ात और नफ़ियुल कम्मिल मुत्तसिल फिल अफ़ाल, फिर नफ़ियुल कम्मिल मुनफ़सिल फिज़्ज़ात, नफ़ियुल कम्मिल मुनफ़सिल फिस्सिफ़ात, नफ़ियुल कम्मिल मुनफ़सिल फिल अफ़ाल। तो इन तमाम मजामीन को या मफाहीम को समझाने के लिए फिर मुताख़िरीन ने आगे इल्मुल कलाम में इस्तिलाहात वज़ा कर दी कि अल्लाह पाक से नफ़ी है, वहदानियत का माना समझाने के लिए, जिसको मैंने कहा कि उसकी वहदानियत ज़ात में भी है, उसकी वहदानियत सिफात में भी है, उसकी वहदानियत अफ़ाल में भी है। ये उसकी ज़ात सिफात और अफ़ाल की वहदानियत को मज़ीद कलामी तरीके से फिर समझाने के लिए इस्तिलाहात आई। यहाँ पर बात ख़त्म करते हैं, इससे इंशाअल्लाह अगली गुफ्तगू शुरू करेंगे। मगर यहाँ पर कुरान मजीद की आयत करीमा पढ़ के जिसमें ये मजामीन और ये मफाहीम दर्ज हैं जिनसे उलमा अख्ज़ करते हैं, वो कोट करके गुफ्तगू ख़त्म करता हूँ। इरशाद बारी ताला है, अम जालू लिल्लाह शुरका खलकू का खलके ही फतशाबहल खलकु अलैहिम कुलिल्लाहु खालिकु कुल शैइन वहुवल वाहिदुल कहार। अब आपने देखा कि वहदानियत अल वाहिदुल कहार को बयान करने से पहले पूरा मजमून ज़ात की वहदानियत का, सिफात की वहदानियत का, अफ़ाल की वहदानियत का बयान कर दिया गया और तमाम शरीक और मसील और शबी उनकी नफ़ी कर दी गई, शुरका की नफ़ी कर दी और शुबहा की भी नफ़ी कर दी। अम जालू लिल्लाहि शुरका खलकू का खलके ही, मिसल की भी नफ़ी कर दी, शरीक की भी नफ़ी कर दी, फतशाबहल खलकु अलैहिम इसका जिक्र भी कर दिया। फिर फरमाया कुलिल्लाहु खालिकु कुल्ली शैइन, वो हर शय का खालिक है और मखलूक है, उसकी मसनू वो उसकी मिसल कैसे हो सकती है। वहुवल वाहिदुल कहार, और वो एक है, वाहिद है और कहार है। इस आयत करीमा पर यह मजमून वहदानियत है। आज की नशिस्त ख़त्म करते हैं और इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते के दरोज़ जो नशिस्त होगी उसमें अब ये वहदानियत के मज़मून को इस्तिलाही तरीक़े से इंशाअल्लाह बयान करेंगे और आगे तफसीलात में जाएंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग, वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें।